इतना जोर से मारा कि लग रहा है गाल फट रहा है। आज के बाद मैं इस कंपनी में नहीं रहूंगा। अरे गॉड बाबू, तुम कहाँ जा रहे हो? अपना सामान पैक करके, लगता है आपको किसी ने थप्पड़ मारा है। सर वो जो नया मैनेजर आई है ना, उसी ने थप्पड़ मारा है। आईडी कार्ड मांग रहा था इसलिए। ठीक है, मैं तुम्हारा ड्रेस पहनकर उसे मजा चखाता हूँ। अरे रुको, कहाँ जा रही हो? अपना आईडी कार्ड दिखाओ। अरे भिखारी, गॉड, तुम में इतनी हिम्मत कि मुझे रोक रहे हो? मैं यहाँ की मैनेजर हूँ। तुम चाहे जो भी हो, तुम्हें आईडी कार्ड दिखाना ही पड़ेगा, तभी तुम्हें अंदर जाने दिया जाएगा। अरे भिखारी गार्ड, तुम में इतनी हिम्मत कि मेरी बेटी को अंदर जाने से रोक रहे हो? अरे सर, माफ कीजिए, गलती से हो गई। तुम दोनों अभी के अभी यहाँ से निकल जाओ। तुम दोनों की नौकरी खत्म। गॉड, अब तुम्हारी वीडियो को सभी लोग लाइक भी करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब भी करेंगे।